हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो? आशा करते हैं बढ़िया होंगे आप लोग। दोस्तों, ये है मित्सुबिशी कार है 2005 मॉडल। इसका बहुत बड़ा मुश्किल हो गया है। इसका इंजन शेकिंग हो रहा था, बहुत ज़्यादा मिसिंग कर रहा था। ऐसा लग रहा है 2 सिलेंडर काम नहीं कर रहा है। फिर मैंने चेक किया, प्लग व्लग निकाल के करंट चेक किया, पूरा सब कुछ सही है। मुश्किल क्या हो रहा था पता नहीं चल रहा था। फिर पूरा चेक करते करते मैं टाइमिंग चेक किया। टाइमिंग चेक करने के बाद टाइमिंग में मेरे को डाउट लगा। 2-3 गाट बदला हुआ था, यानी टाइमिंग आउट हो गया था। फिर भी ये चल रहा था, ज़्यादा नहीं आउट हुआ, इसकी वजह से चल रहा था। फिर मैंने इसको खोला, टाइमिंग खोल के चेक किया। अभी बताएगा भी, दिखाएगा भी क्या मुश्किल हुआ था। ये देखो, इतना सा गैप है टाइमिंग का। 3 गाट आउट हो गया है और किस वजह से आउट हुआ वो भी दिखाएगा मैं। अंदर में एक बेल्ट आता है बैलेंसर का, छोटा वाला टाइमिंग बेल्ट। ये देखो, इसका जगह वो कट हो गया। कट होके ये बेल्ट का ऊपर घुस गया। घुस के 3 थ्रेड वो घूम गया मेन टाइमिंग। इस वजह से ये टाइमिंग थोड़ा आउट हो गया। ये देखो, बेल्ट छोटा वाला बैलेंसर का बेल्ट है, ये पूरा कट हो गया। ये बेल्ट कट कैसे हुआ? इसका ऑयल लीकेज हो रहा था, ये देख सकते हो आप लोग। थोड़ा थोड़ा ऑयल लीकेज हो रहा है, इसी वजह से बेल्ट नरम हो गया। ओके, फिर बेल्ट कट हो गया। कट होके बड़ा वाला बेल्ट में घुस के बड़ा वाला का टाइमिंग आउट कर दिया, मेन टाइमिंग। इस वजह से ये इंजन बहुत शेकिंग हो रहा था, बराबर टाइमिंग में नहीं था। अभी मैं पूरा निकाल दिया हूँ। अभी इसका बैलेंसर में छोटा एक ऑयल सील आता है, उसको निकाल दिया बाहर। देखो, अभी सामान मंगा के पूरा फिटिंग करेंगे। ये देखो, पुराना ऑयल सील, इसका इधर से ऑयल लीकेज हो रहा था। अभी इसको पूरा कंप्लीट साफ करेंगे। ये है बैलेंसर पुली, साफ करके फिर नया वाला फिटिंग करेंगे। ये देखो, अभी कंप्लीट साफ हो गया है। मैं पेट्रोल मार के पूरा साफ कर दिया हूँ। अभी इसमें नया वाला ऑयल सील लगा के फिर टाइमिंग फिटिंग करेंगे। आप लोग वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना, कैसे टाइमिंग फिट किया जाता है। आप लोगों को कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। Thank you for watching the video. Please subscribe to Mechanical Gyan, like and share for more knowledgeable video update. अभी सामान लेके आ गया है। अभी ये देखो सामान, ये है छोटा बेल्ट, ये बड़ा बेल्ट और ये है ऑयल सील। हालांकि ये दूसरा लेके आया है, इसको चेंज करेंगे। अभी पूरा फिट करेंगे ये सब। पहले ऑयल सील फिट करेंगे। ये इसका ऑयल सील है, ये है बैलेंसर। अभी इसका ऑयल सील फिटिंग करेंगे। ये एक बोल्ट लगा के पकड़ के उसको मार के अंदर घुसाएंगे। अभी इसको मार के अंदर घुसा देंगे। ये थोड़ा टाइट अंदर जाता है, इस वजह से। ये देखो, अभी ऑयल सील डाल दिया हूँ। इसको भी अंदर डाल देते बराबर। फिर पुली लगाएंगे इसका। अब ये बैठ गया। अभी इसका पुली फिटिंग करेंगे।
पुली ये बैठ गया है। पुली को भी थोड़ा मारेंगे बोल्ट लगा के, ताकि अच्छा से बराबर अपने जगह पे बैठ जाए। फिर इसका बोल्ट लगा के टाइट कर देंगे। ये चला गया अभी, तो इसका बोल्ट लगा के टाइट कर देंगे अभी इसको। दोस्तों बहुत मेहनत से वीडियो बनाता हूँ। एक वीडियो बनाने में बहुत टाइम लगता है। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और एक लाइक कर देना और अपना दोस्तों के साथ शेयर करना ये वीडियो, ताकि टाइमिंग कैसे फिट किया जाता है सीखेंगे। ये देखो अभी इसको कंप्लीट टाइट करेंगे। इसको टेबल लगा के पकड़ा हूँ ताकि घूम ना जाए। अभी ये टाइट हो गया कंप्लीट। अभी इसको ये देखो, अभी सब घुमा के बराबर पोजीशन में ले लेगा, टाइमिंग मार्क में ले लेगा। उसके बाद बेल्ट फिटिंग करेंगे। नीचे वाला क्रैंकशाफ्ट ये देखो इसका मार्क। अब ऊपर वाला ये बैलेंसर, इसको भी घुमा के बराबर मार्किंग पे ले लेना। ये देखो मार्किंग में आ गया। अभी इधर का 10 बोल्ट का मार्किंग का प्लेट है, इसको दोनों 10 का बोल्ट निकालना पड़ेगा। ढीला करके फिर बेल्ट लगाएंगे। अभी टेंशनर लगा देंगे। यह है टेंशनर बैलेंसर टाइमिंग का। इसको बैठा के अभी देखो ये बेल्ट लगा दे रहा हूँ। ये देखो बेल्ट बैठ गया है। अभी इसको बराबर लेके टाइट कर देंगे। अच्छा से बराबर टाइट करना पड़ेगा बेल्ट। पूरा वीडियो में कवर नहीं किया जाता है दोस्तों, ना वीडियो बहुत लंबा हो जाता है, इसलिए बीच बीच में जो जरूरी है वो कट करके निकाला जाता है। अभी बेल्ट टाइट हो गया। अभी इसका ये 10 का बोल्ट दोनों टाइट कर देंगे। उसके बाद मेन टाइमिंग फिटिंग करेंगे। ये देखो मार्क बराबर है, इसका भी मार्क बराबर है। लास्ट में मैं पूरा मार्किंग पोजीशन दिखाएगा। अभी ये देखो टेंशनर है मेन टाइमिंग का, हाइड्रोलिक टेंशनर है ये। अभी इसको फिट करेंगे। 2 टेंशनर है, एक हाइड्रोलिक टेंशनर ये और एक बेयरिंग वाला टेंशनर। अभी देखो बेल्ट बैठा दिया हूं मैं। अभी इसको बेल्ट को अच्छे से टाइट कर देंगे। इसको टेबल से दबा के पकड़ के फिर इसको टाइट कर देंगे। और बाद में फिर टेंशनर को लॉक निकाल देंगे। लॉक किया करके रखा था मैं। ये देखो टाइट हो गया बराबर। और टेंशनर लॉक निकाल देगा तो और पकड़ के रखेगा तो कभी लूज नहीं होगा। तो इसको फाइनल टाइट कर देंगे। इसका टाइट हो गया है। ये देखो इसका अभी लॉक निकाल देंगे। ये जो लॉक है मैं लगा के रखा था, बहुत हार्ड है ये टेंशनर। लॉक निकाल दिया हूँ अभी। ये देखो ये दबा के पकड़ेगा
कभी बेल्ट लूज नहीं होगा। अभी टाइमिंग में फिट कर दिया हूँ। अभी मार्किंग पोजीशन में दिखाएगा स्टेप बाय स्टेप। आप लोग देखो, ध्यान से देखना। ये जो कैमशाफ्ट का मार्किंग लगाया हूँ ये मार्किंग है। अभी दिखाएगा ऑयल पंप का मार्किंग। ये देखो ऑयल पंप है, इसका मार्किंग बराबर मार्किंग में आना चाहिए। अभी ये देखो क्रैंकशाफ्ट का मार्किंग, ये देखो इसमें नंबर 1 पे रहता है। अभी दिखाएगा बैलेंसर का टाइमिंग का मार्क। ये है बैलेंसर पुली, ये है इसका टाइमिंग मार्क। अभी देखो क्रैंकशाफ्ट का वही सेम टू सेम रहेगा। ये अंदर में मार्क है, ये देखो। अभी बाकी जो काम है वो पूरा कंप्लीट करके गाड़ी स्टार्ट करके चालू करेंगे। देखते हैं कि एक सेल्फ में चालू होता है कि नहीं, टाइमिंग बराबर पोजीशन में है कि नहीं। आप लोगों को पूरा लाइव दिखाएगा मैं। यह है इसका मेन पुली, इसको फिट कर देंगे और एक एक करके सब फिट कर देंगे। ये देखो टाइमिंग पुली में भी बराबर आ रहा है सेंटर में। अभी नीचे का फिटिंग हो गया है, इसका कवर लगा के कोयल फिटिंग करेंगे। ये कोयल बराबर, कोयल का भी टाइमिंग आता है करंट सप्लाई का। इसमें डेल्को के जैसा काम करता है। अब इसको कोयल फिट हो गया। अभी इसका डेल्को फिटिंग करेंगे। डेल्को का भी टाइमिंग आता है बराबर, टाइमिंग पे रखना पड़ेगा वरना स्टार्ट नहीं होगा, करंट बराबर सप्लाई नहीं होगा। तो ये दो स्क्रू है, ये दोनों रिमूव करना पड़ेगा, फिर बराबर पोजीशन में लेके फिटिंग करना पड़ेगा। ये देखो इसका पोजीशन में लेके अभी दोनों बोल्ट लगा देंगे। पोजीशन में ले लिया हूं मैं, फिर लास्ट में बताएगा मैं कैसे पोजीशन में आया है। इसको थोड़ा टाइट कर देंगे बराबर पोजीशन में। ये देखो ये है नंबर 1, इसका बराबर सीधा ये डेल्को का ये रहना चाहिए ताकि करंट सप्लाई सही से करे। दूसरा जगह में रहेगा तो करंट सप्लाई टाइमिंग के साथ नहीं करेगा, इसलिए बराबर लोकेशन में रहना चाहिए। अभी हो गया ये फिटिंग पूरा टाइट करके। बाकी जो थोड़ा काम बचा है वो भी करके गाड़ी स्टार्ट करेंगे। देखो अभी हो गया पूरा कंप्लीट। अभी गाड़ी स्टार्ट करके चालू करेंगे। Thank you for watching the video. Please subscribe to Mechanical Gyan, like and share for more knowledgeable video updates. दोस्तों अभी एक ही सेल्फ में स्टार्ट हो गया, देख सकते हो आप लोग। और लास्ट में मैं जाते जाते एक ही बात कहना चाहता हूँ, आप लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसा वीडियो और दोबारा चाहिए तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करके रखना। मैं अच्छा नॉलेजेबल वीडियो बनाता हूँ और फिर अगले वीडियो में मिलता हूँ। तब तक के लिए बाय।